अब जैसा कि हम सब जानते हैं कि धीरे धीरे विंटर का सीज़न आते जा रहा है और इसी के साथ हम सब में एक कॉमन प्रॉब्लम देखने को मिलेगी और वो है छींकना। पर क्या आप लोगों को इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मालूम है? तो आइए जानते हैं। अकॉर्डिंग टू जैपनीज पीपल यह माना जाता है कि अगर हम एक टाइम में एक बार सीखते हैं तो इसका यह मतलब होता है कि कोई हमारे बारे में अच्छी बात ही कर रहा है। पर अगर आप एक टाइम में 2 बार लगातार सीखते हैं तो इसका मतलब होता है कि कोई हमारे बारे में बुरी बातें कर रहा है। पर लेकिन अगर आपको इसी के साथ 3 लगातार छींकें आती हैं तो इसका मतलब यह होता है कि कोई हमसे लव करने लगा या फिर हम किसी को लव करने लगे। और अगर आपको 4 छींकें एक साथ लगातार आती हैं तो इसका मतलब यह होता है कि हम पर या हमारी फैमिली पर कोई मुसीबत आने वाली है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ हिट द लाइक एंड सब्सक्राइब बटन। थैंक यू।